कितना शोर। What's up guys, welcome back to the channel and भाई आज का व्लॉग ना बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है बिकॉज अभी हो रहे हैं सुबह के 4:30 बजे एंड 4:30 बजे ये हो रहे हैं कि हम सुबह जा रहे हैं राइड के लिए, तो दैट इज गोइंग टू बी फन। बट उससे पहले आई थिंक आई विल गेट द हेयर सेट। अब सही लग रहा है ना, तो भाई बाल सेट हो गए एंड आप में से काफी लोग पूछ रहे थे कि भाई ग्रूमिंग के लिए आप कौन सा वैक्स वगैरह यूज करते हो, वो यार अलग से एक वीडियो बनाने वाला। I'm just waiting कि एक बार मैं नए घर में शिफ्ट हो जाऊं, देन ये सारी वीडियोस प्लान करी हुई, ये सारी वीडियोस डलेंगी। बट उससे पहले आज का आप लोगों को प्लान बता देते हैं। वैसे यहाँ से क्यों बताऊं, मोटो व्लॉगिंग सेटअप से बताता हूँ ना। बाहर थोड़ा डे लाइट आ रही है, लाइट आ रही है तो सनराइज देखने को मिलेगा। What's up guys, welcome back to the channel and भाई जो लोग नए आए हैं चैनल पे उनको बता दूं, my name is Karan Sehgal, I'm 25 years old, I drive a Ninja 1000 एंड मेरे ब्लॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग होते हैं। पता है हर यूट्यूबर बोलता है, बट ठीक है, भाई ने इसको टैगलाइन बनाने की कोशिश ही शुरू करी हुई है। तो भाई अभी का प्लान कुछ ऐसा है कि मैं जा रहा हूँ टुवर्ड्स सीपी। एंड सीपी क्यों जा रहा हूँ, बिकॉज अब टाइम से आप लोगों को पता चल गया, सुबह से 5:30 हो रहे हैं एंड हम लोग कर रहे हैं राइड। एंड ऐसी वैसी राइड नहीं है, कुछ नई चीज़ सोची हुई है कि आज मोटो व्लॉगिंग तो करेंगे। एंड मोटो व्लॉगिंग इज कॉल्ड मोटो व्लॉगिंग बिकॉज यू राइड ऑन अ मोटर व्हीकल एंड देन यू व्लॉग। बट आज करेंगे नॉन मोटो व्लॉगिंग। अब नॉन मोटो व्लॉगिंग क्या होती है वो आपको आगे जाके पता चलेगा। बट इन द मीन टाइम प्लान बता देते हैं कि वहाँ पे हम लोग सीपी में मिलेंगे, वहाँ पे अपनी बाइक्स पार्क करेंगे एंड देन दूसरा अपना 2 व्हीलर उठाएंगे। बिकॉज यार देखो, आज के टाइम में ना पोल्यूशन एंड स्पेशली दिल्ली में लोग काफ़ी ग्रिप करते हैं कि पोल्यूशन प्रॉब्लम है, बट उसका कोई सोल्यूशन कोई एक्सप्लोर नहीं करना चाहता। एंड अगर कोई सोल्यूशन मिलता भी है उस पर कोई वर्क नहीं करना चाहता। तो एक तरीका तो यही हो जाता है कि आप ऑन टाइम मेंटेनेंस कराओ अपनी व्हीकल की, बट उससे भी कार्बन फुटप्रिंट नहीं कम होने वाला। सो दैट इज समथिंग जिससे ऑलरेडी जो आप एक्स्ट्रा पोल्यूशन कर रहे हो वो कम हो सकता है, बट जो एक्चुअल पोल्यूशन है वो कैसे कम होए। तो इन शॉर्ट अगर हम व्हीकल यूज़ करेंगे जो पेट्रोल और डीजल पे रन करते हैं, दे विल 100% प्रोड्यूस कार्बन, जिसके कारण कार्बन फुटप्रिंट इंक्रीज होता रहेगा। एंड वर्ल्ड में आई थिंक भूटान इज़ द ओनली कंट्री विच हैज़ अ नेगेटिव कार्बन फुटप्रिंट। मतलब वो एक्चुअल में भाई कार्बन अब्जॉर्ब कर रहा था जितना भी भूटान प्रोड्यूस करता है। एंड दे प्रोड्यूस ऑक्सीजन ऑन अ बिगर स्केल। दिस इज़ व्हाट आई नो, आई माइट बी रॉन्ग, बट दीज आर द थिंग्स जो मैंने रिसर्च करी थी। कितना शोर मचाती है ये, कितना शोर मचाती है। तो भाई हम पहुंच चुके हैं कनॉट प्लेस एंड अब यहाँ पे एक बहुत ही क्रेजी चीज़ होने वाली है। आप लोग को एक स्नीक पीक दे देता हूँ, स्नीक पीक क्या बता ही देता हूँ। हम लोग आए हैं स्मार्ट बाइक बूथ पे एंड यहाँ पे एक फन चीज़ ट्राई करने की कोशिश करें बिकॉज आई वांट टू कन्वे सम आइडिया टू यू। अब वो आइडिया क्या है वो आपको बाइक पे बैठ के और लास्ट में बताऊंगा, बट इट इज़ समथिंग दैट आई वांट यू टू सी एंड अंडरस्टैंड कि हम बोलना क्या चाह रहे हैं। समझ रहे हो तुम? समझ रहे हैं भैया, समझ रहे हैं। ये देखो तैयारी कैसे चल रही है। मतलब बड़े बड़े व्लॉगर्स ऐसे तैयारी कर। समथिंग फिशी इज कमिंग सून। नहीं समथिंग फ्यूलिश इज कमिंग सून। फ्यूलिश नॉट फूलिश, फ्यूलिश। तो ऐसी मेरी भी टी शर्ट है, दिखाना। इसमें WTF है बट इसका मतलब है वाई द फ्यूल। अब वाई द फ्यूल पे बाइक कैसे चलेगी भाई अगर फ्यूल नहीं होगा तो? सबसे अच्छा तरीका बताओ। इतना सोचता है तो सबसे अच्छा तरीका बताता हूँ। हाँ, साइकिल चलाओ। नहीं, इस वीडियो को पूरा देख लो। हाँ, ये बेटर। तो अब भाई चलते हैं, सेटअप करते हैं, क्योंकि हम भी मोटर व्लॉग सेटअप कुछ करते हैं। इसको आज क्या बोलेंगे अगर मोटर नहीं लगी हुई इसमें? व्लॉग, साइको व्लॉग। मुंह ऐसे घुमा के बोलना है जाके। नहीं तो दिस इज अ साइकिलिंग व्लॉग। यहाँ पे QR कोड स्कैन करना होगा एंड देन फोन पे आपके एक पिन आएगा, वो एंटर करके आपकी बाइक अनलॉक हो जाएगी। क्या हो गया भाई साहब? सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। तो भाई गैंग इज़ रेडी। तो आज इनको हायाबुसा से हम ले आए हैं साइकिल्स पे, तो लेट्स गो। तो भाई अगर मैं बात करूँ, आई होप सेटअप ठीक हो, बिकॉज इस पर अपने ब्लॉगिंग सेटअप अभी तक टेस्ट आउट नहीं किया, तो आई होप एंगल सही आ रहा होगा। ये जनरली लोग सुपर बाइक्स में बोलते हैं, तो आज हम साइकिल पे बोल रहे हैं। एक तो आवाज़ तो है ही नहीं, मतलब
ठीक है, दैट इज समथिंग दैट इज ओके। एंड क्योंकि आजकल हम रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करें तो रिस्पॉन्सिबिलिटी वाइज दिस इज वेरी नाइस। पोल्यूशन लेवल्स कम है तो पोल्यूशन भी कम जनरेट होगा, बट साथ के साथ यार कब तक इतनी मेहनत करके चलाओगे, कुछ तो मिसिंग है। वो साइकिल में वो बाइक वाली फीलिंग नहीं आ सकती बिल्कुल भी। तो भाई इतने चक्कर लगते लगते हमसे तो ना हो पाएगा व्लॉग ऐसे। मेरी तो टांगे दुख रही है भाई, आज के लिए इधर से मोटो व्लॉगिंग काफी है मुझे लग रहा है। तो इसी के साथ अपना राइड एक्सपीरियंस खत्म होता है। हाँ जी, कैसा था साइकिल एक्सपीरियंस? साइकिल ठीक था, मजा नहीं आया। मजा नहीं आया भाई हम तो मोटो व्लॉगर्स है ना, तो हमें बाइक चाहिए, बाइक चाहिए, बाइक चाहिए, पर्टिकुलरली बाइक मर्जी हो बट बाइक चाहिए। पावर इतनी होनी चाहिए, जोन सी मर्जी नहीं, कुछ नई बाइक चाहिए, कुछ डिफरेंट चाहिए। तो कुछ मार्केट में डिफरेंट जो आने वाला है वो आपको टाइम के साथ पता चल जाएगा। बट देन एक ड्रॉबैक आपको साइकिल पे जो लगाओ, पावर जोर लगाना पड़ रहा है, जोर लगाना पड़, मेहनत करनी पड़ रही है ज़्यादा। मतलब आप एक जगह से दूसरी जगह साइकिल पे नहीं जा सकते, मतलब एक सेंटर पॉइंट चाहिए सुपर बाइक और साइकिल के बीच में। वर्कआउट कर रहे हैं हाँ, तभी साइकिल चलाएंगे। मतलब एक सेंटर पॉइंट होना चाहिए साइकिल और बाइक के बीच में। जी, आपके हिसाब से पसीने बहुत जल्दी आते हैं साइकिल पे, मेहनत ज़्यादा इट्स वेरी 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 इंटेंस। तो अपनी मेहनत थोड़ी कम करनी पड़ेगी एंड उसका सोल्यूशन कुछ ढूंढना पड़ेगा। तो यार अभी का प्लान कुछ ऐसा है कि अब जाऊंगा वापस गुड़गांव। अभी 7:20 हो रहे थे, हमारा ब्रेकफास्ट का प्लान था, बट सरवाना भवन खुलने में अराउंड 40 मिनट्स है, तो इतनी देर में घर भी पहुंच जाएंगे एंड गर्मी बहुत हो रही है, तो वापस यहाँ से गुड़गांव जाना बहुत बड़ा टास्क हो जाएगा। तो अब चलते हैं एंड बाकी की बातें मोटो व्लॉगिंग सेटअप से करते हैं। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे यार आज ये बड़ा एनवायरमेंटल फ्रेंडली हो रहा है, तो गाइस देयर इज अ रीजन आई एम टॉकिंग अबाउट ऑल दिस, बिकॉज there is something which is coming in the market which is going to be revolutionary and it is going to be electric bikes। and अब आप लोग electric bikes नाम सुन के आपके माइंड में आ रहा होगा यो बाइक। यार यो बाइक वो समथिंग जो लोग प्लेजर के लिए चलाते थे, ऐसे बस ये फन कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस हुआ था जिसमें आप बाइक आराम से 30-40 की स्पीड पे चला सकते थे फॉर अ वेरी लेस ड्यूरेशन। मतलब प्रैक्टिकल नहीं था और बिल्कुल भी यूजफुल नहीं था। बट अब जो इंट्रोड्यूस होने वाला है वो है प्रॉपर इलेक्ट्रिक बाइक्स। एंड प्रॉपर इलेक्ट्रिक बाइक्स का मतलब है प्रॉपर 2 व्हीलर्स विद गुड स्पीड्स, गुड डिस्टेंस। क्योंकि यार देखो नॉर्मल डेली कम्यूटिंग में फ्यूल रन बाइक्स चलाने के बहुत ड्रॉबैक्स है। सबसे पहले तो है भाई हीट। अब मैं इस बाइक की बात करूं, अभी गर्मियाँ हो रही है एंड अप्रॉक्सीमेटली टेम्परेचर मैक्सिमम से 1 कम है, तो लगा लो अप्रॉक्सीमेटली 120 डिग्रीज हो रहा होगा। तो ऐसी गर्मी में ऐसे टेम्परेचर के साथ डील करना मतलब बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। तो इसमें बंदा यही होप करता है यार कहीं से हीट प्रोडक्शन कम हो जाए, और वो बाइक से हो सकती है। तो साथ के साथ यार अगर मैं डेली कम्यूटिंग की भी बात करूं, बाइक्स में ड्यूरेबिलिटी और एफिशिएंसी काफ़ी होनी चाहिए, बिकॉज ड्यूरेबिलिटी इज़ इम्पॉर्टेंट। यार डेली हेड टू हेड ट्रैफिक में यू वुड वांट समथिंग दैट इज़ वेरी वेल बिल्ट एंड यू शुड फील सिक्योर व्हेन एवर यू आर राइडिंग इट। एंड अगर मेंटेनेंस की बात करो यार, देखो पैसे बचाना किसको पसंद नहीं है, एंड हमें पता है कितने पार्ट्स चेंज होते हैं सर्विस में, इंजन ऑयल्स चेंज होते हैं, ब्रेक फ्लूइड चेंज होता है, दुनिया भर की चीज़ें चेंज होती है। तो यार ऐसी चीज़ होनी चाहिए जिसमें ये सब कॉस्ट कट हो कैसे ना कैसे करके। बट आई थिंक द बाइक का प्लेजर मिस नहीं होना चाहिए, बिकॉज जो बाइक फैनेटिक होते हैं उनको चाहिए कि एक अच्छा एक्सपीरियंस जिसमें वो अच्छे से राइड कर सके एंड फन एक्सपीरियंस हो एंड गुड स्पीड। क्योंकि यार ये बात है कि टेक्नोलॉजी बहुत जल्दी एडवांस हो रही है एंड फॉर दैट वी नीड टू ऑल्सो अडेप्ट अकॉर्डिंगली एंड बी conscious towards the environment and reserve our resources and not exploit them। तो उसमें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आर गोइंग टू प्ले अ वेरी बिग रोल। ये है कि इन सब चीज़ों की पॉजिटिव पॉइंट्स आर गोइंग टू हेल्प, बट साथ के साथ आई थिंक हैविंग अ गुड चार्जिंग नेटवर्क स्टेशंस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो वो आई थिंक इज़ गोइंग टू बी डेफिनेटली इंट्रोड्यूस्ड। एंड साथ के साथ यार ऐसा होना चाहिए कि बाइक रात को आप चार्जिंग पे लगाओ एंड अगले दिन आपके पास बाइक पूरी रेडी हो एंड जहाँ मर्जी जाओ एंड यू कैन ईजिली कंप्लीट किलोमीटर्स एंड गो वेरेवर यू वांट, बीट वर्क और योर नॉर्मल लेजर। एंड ऐसा भी हो कि यार कहीं बैटरी डाउन हो जाए, तो जैसे हम पावर बैंक यूज़ करते हैं फ़ोन चार्ज करने के लिए, तो बस एक थॉट है कि सोचो ऐसे आपकी बाइक्स चार्ज हो सके। तो इतने हम एक्सपेंसेस की बात करें तो भाई साथ के साथ हम पहुँच गए पेट्रोल स्टेशन थोड़ा और ख़र्चा करने, बिकॉज यार ऐसी चीज़ें खर्चा बहुत मांगती है। फुल कर दो जी। अब यहाँ फिर से पैसे लगने वाले हैं। कमिंग बैक टू माई पॉइंट कि यार फ्यूल एक्सपेंस कम हो जाए बस कैसे ना कैसे करके। तो मतलब सुपर बाइक ले लो, अब देख लो 1200 रुपये का फ्यूल आया है, तो ये अगर एक्सपेंस बच जाए तो यार और क्या चाहिए, 1200 रुपये कोई और काम आ जाएंगे अपने। तो आई थिंक अब काफ़ी कंटेक्स्ट में बात हो गई, अब आप लोग को एक्चुअल बात बताता हूँ। सो रिवोल्ट मोटर्स इज कमिंग विद द फर्स्ट एवर इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल्स इन इंडिया। एंड ये कॉन्सेप्ट सुन के ना 2 मिनट के लिए तो मतलब इतनी एक्साइटमेंट हो रही है एंड आई एम जस्ट लुकिंग फॉरवर्ड टू इट, बिकॉज
it is something that is a big step in India and it is going to change the whole industry according to me. And Autocar में भी एक article आया था जिसमें ये सब points mention हुए थे because the bike is going to be so technical advanced and साथ के साथ इनका plan ऐसा है कि अगले साल 2020 तक they are going to make the bike completely in India. और जो हमारी इंडिया का मोटिव है मेड इन इंडिया, तो इट इज गोइंग टू कंप्लीटली हैपन इन 2020 एंड आई एम रियली एक्साइटेड कि क्या क्या टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स होने वाली है इन दैट मोटरसाइकिल. सो दैट इज गोइंग टू बी वेरी इंटरेस्टिंग बिकॉज जो उसका प्लांट है दैट इज इन मानेसर एंड मानेसर गुड़गांव से यार आधा घंटा दूर है. तो वेरी सून एक फैक्ट्री विजिट तो बनती है. एंड अब इसी के साथ करते हैं हमारा आज का व्लॉग एंड. आज बहुत ज्ञान हो गया. आई थिंक इट विल हेल्प यू गाइस क्रिएट एंड थिंक अबाउट अ बेटर फ्यूचर ऑफ द कंट्री एंड द वर्ल्ड. तो इसी के साथ करते हैं आज का व्लॉग एंड. सो आई होप यू गाइस लाइक द वीडियो. इफ यू डिड, डोंट फॉरगेट टू गिव दिस वीडियो बिग थम्स अप एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू द चैनल, प्रेस द बेल नोटिफिकेशन ऑन. उससे आप लोगों को पता चलेगा नेक्स्ट व्लॉग वाज लाइव. आई सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग.